हेलो हाय नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है लिली फ्रेंड फूडीज। तो चलिए एक नए मेन्यू के साथ में, नए खाने के साथ में जो है हम लोग आप लोग के सामने एक वीडियो लेकर आ गए हैं। नया वीडियो है। तो वीडियो का शुरुआत करने से पहले बता देते हैं, चैनल में अगर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि कोई भी वीडियो जब हम लोग अपलोड करें तो आप लोग तक पहले पहुँचे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, देख लेते हैं क्या है मेन्यू में। देखिए ये प्लेन राइस है, साथ में चिकन लेग पीस है, इतना बड़ा सा लेग पीस है देखिए। और इसमें एग है और एक रेड ग्रेवी है, करी है, तो ऑनियन है उसके साथ में। तो चलिए शुरू करते हैं। आउटस्टैंडिंग। दोस्तों बहुत सारा प्यार दीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे आप लोग तो प्यार दे ही रहे हैं, और भी ज़्यादा प्यार दीजिए। गाइस चैनल को ढेर सारा प्यार दीजिए, वीडियो को ढेर सारा प्यार दीजिए। ये दोस्तों ये गोटा गरम मसाला दिया जाता है।
आज का वीडियो बन रहा है, रात का 1 बज रहा है करीब। जनरली इसी टाइम पे आते हैं हम होटल पे काम करके। खाना लगभग खत्म हो गया है। लास्ट एक पीस बचा हुआ है। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो, ढेर सारा प्यार दीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट दीजिए, वीडियो को देखते रहिए।
बाय।